विश्वकर्मा इंजीनियरिंग ड्राइंग क्लासेस भिलाई नगर दुर्ग में आप सभी का स्वागत है। आज हम प्रिंसिपल ऑफ डिजाइन के बारे में बात करेंगे। विश्वकर्मा इंजीनियरिंग ड्राइंग क्लासेस के द्वारा यह जो वीडियो बनाया जा रहा है, यह डिजाइन कॉलेजेस एवं आर्किटेक्चर कॉलेज में एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए उपयोगी है। छात्रों को सलाह दी जाती है इस वीडियो को रेफरेंस पर्पस के लिए ही यूज करें। इन वीडियो में जो रीडिंग मटेरियल यूज़ किया गया है वह इंटरनेट तथा कुछ डिजाइन बुकों से कलेक्ट किया गया है। यह सभी रीडिंग मटेरियल छात्रों के एंट्रेंस एग्जामिनेशन के टॉपिक से रिलेटेड है तथा उनके लिए बहुत ही उपयोगी हैं। प्रिंसिपल ऑफ डिजाइन, प्रपोर्शन, एम्फेसिस, कंट्रास्ट, रिदम, यूनिटी, मोमेंट एंड बैलेंस। प्रपोर्शन, प्रपोर्शन इज द रिलेटिव साइज ऑफ वन थिंग कंपेयर टू द साइज ऑफ समथिंग एल्स इन द पेंटिंग बिलो। कंपेयर द प्रपोर्शन ऑफ द ऑब्जेक्ट इन वन पेंटिंग विथ अनदर। एम्फेसिस यानी रुचि, आर्टिस्ट यूज एम्फेसिस टू क्रिएट ए सेंटर ऑफ इंटरेस्ट। द पार्ट ऑफ वर्क दे वॉन्ट द व्यूअर टू नोटिस फर्स्ट, यानी व्यूअर को फर्स्ट नोटिस करे ऐसा वर्क करना है। समटाइम ए आर्टिस्ट चूज द एम्फेसिस ए सिंगल एलिमेंट ऑफ डिजाइन, यानी कलर का, शेप का, लाइन का, इनमें से कोई भी एक एलिमेंट को यूज कर टू क्रिएट ए सेंटर ऑफ इंटरेस्ट, सेंटर ऑफ इंटरेस्ट को डेवलप कर सकते। एंड समटाइम्स द आर्टिस्ट सेपरेट द सेंटर ऑफ इंटरेस्ट फ्रॉम इट्स सराउंडिंग्स, मेक इट लार्जेस्ट ऑब्जेक्ट और प्लेस इट इन द सेंटर ऑफ कंपोजिशन। इन एनी वर्क ऑफ आर्ट मैनी एलिमेंट एंड प्रिंसिपल वर्क टूगेदर, बट ऑलमोस्ट एवरी सक्सेसफुल वर्क एम्फेसिस समथिंग। कॉन्ट्रास्ट, द वर्ल्ड अराउंड यू इन फुल ऑफ कंट्रास्ट, ए रेड फ्लावर ऑन ए ग्रीन प्लांट, ये स्मूथ पॉन्ड सराउंडिंग बाई ए रफ शोर लाइन, ए फ्रेंगल स्पाइडर वेब अटैच्ड टू ए स्टडी फ्रेंच पोस्ट। कंट्रास्ट क्रिएट्स इंटरेस्ट इन ए आर्ट वर्क, ए स्ट्रॉन्ग कंट्रास्ट ऑफ लाइट एंड डार्क विल ड्रॉ ए व्यूअर इन टू ए पर्टिकुलर प्लेस इन ए आर्ट वर्क, एस विल कंट्रास्ट ऑफ रफ एंड स्मूथ एरिया, वार्म एंड कूल एरियाज, स्ट्रेट एंड कर्व लाइन आर प्लेन एंड पैटर्न एरिया। रिदम्स, रिदम इज ए पैटर्न ऑफ मोमेंट caused by color, shape, value, line, etc. that occurs in organized repetition. If the size, shape or color of the repeated units is the same and if the distance between them remain constant, the rhythm is a predictable and many able to monitor. This is type of rhythm you could find on wrapping paper or wallpaper. To add variety and visual enhancement, an artist may change the size, color or shape of the repeated unit or vary of the spacing between them like this. Unity is a sense of cohesiveness, a feeling that all part of something belong or work together. This is an important principle because a unified work looks complete and orderly. There are many ways to create unity in a work of art. A dominant theme or idea, a texture or repeated color, line shape, etc. मोमेंट, फ्लो और फीलिंग ऑफ एक्शन। मोमेंट क्या होता है? फ्लो और फीलिंग ऑफ एक्शन।
In a work of art, movement may be the course that a viewer eye take as it moves across the surface, moving from color to color, shape to shape, or value to value. The eye traced a path around the picture. Sometimes an artist will add elements such as spirals, curves, arrows like space, or diagonal lines to convey a sense of movement. Balance. Part of design are equally distributed to create a sense of stability. Both physical and visual balance exist. There are three types of balance: symmetrical, asymmetrical, and radial symmetrical balance. When one side of an object or painting is identical or nearly so to the other side, in the nature, the human face and butterflies are examples like this. Symmetrical can create a sense of calmness and formality, but sometimes it can be visually boring. Asymmetrical balance occurs when the two sides are balanced, but different small objects near the center may balance out large objects nearer to the middle, a large area of light color or value may balance out small darker areas. Symmetrical balance can be both subtle and existing. Radial balance. When a design like this, when a design exhibits a radial balance, the part of spread out from the center, the spokes of wheel is an example of radial balance. Radial balance is also symmetrical and often produces a graceful rhythm or a sense of turning. इस तरह से यह सात जो प्रिंसिपल हैं डिजाइन के, इनके बारे में शॉर्ट में आपको बताया. इन सभी प्रिंसिपल एवं प्रीवियस वीडियो के डिजाइन ऑफ एलिमेंट, इन सबको मिला के हम किसी डिजाइन की कल्पना कर सकते हैं. उस डिजाइन की कल्पना से हम ड्राइंग, एक आर्टिस्ट ड्राइंग ड्रा करता है. किसी भी ड्राइंग में एलिमेंट ऑफ डिजाइन एंड प्रिंसिपल ऑफ डिजाइन का समाहित करना जरूरी है, क्योंकि इन्हीं से वह सही शेप कॉन्सेप्ट आते हैं. ओके, थैंक यू.